Ini kalau oke sih. Oke sih. अच्छा एक का हमारा पिज्जा बनाना दो यार आना दगा दगा वही वही चलो साले बोलने भाई ये क्या कर रहे हैं हैं क्या होता है अच्छा पास में कोई दिन होती है ना वीडियो बना दे ना फोटो ले इन्होंने मसा टांग के अच्छा टांग के मेरे हां सिलाई करके सिलाई करके हां तो माल भरा ठीक है एक मिनट एक जोन ठीक है ठीक चलो साले बस वो तो चार बजा रहे गाड़ी पोल गाड़ी छुरी चलाने में कोई लड़ाई हो रही है जा रहे हैं यूट्यूब पे छोड़े ले लो
ठीक हो गया एक पास में सूरज लेके रहता है लगना है बतिया के पास लगना है मछली वो ऐसे तो को ही पौधा एक तरह से अंदर लाने सोल्यूशन करेंगे ठीक है भैया ओके सर फेर के ना जी ठीक हो गया बस Una hora dopo di lei.
क्योंकि वो दुकान के लिए बाहर गया कौन है ये खा देते कितना है चलो पैसा खा Oke, tadi saya tekan udah teman ya, saya teman cek kalau dia lihat tadi saya. Ya saya cek.
तेज कर रहे हो नहीं बस दिया तो बेटा ओ मीटर थोड़ा नहीं कम मीटर बटा हुआ था दिया भाई के पोल बैग को चला जाना है डॉक्टर करते हैं ये समझ के ना बंद किधर है माल गड्डी आ एक चलो चलो अंगूठा अंगूठा अंगूठा